जानवर पालने से जो आप उसको खिलाएंगे पिलाएंगे उसका सवाब आपको मिलेगा, इसलिए जानवर पालना चाहिए। जानवरों में अल्लाह ने कुछ खास बरकत रखी है। जानवर पालने का एक फायदा यह भी होता है कि इससे इंसान में तवाज़ो पैदा होती है, तकब्बुर खत्म होता है। तीसरा फायदा, एक तो माशी लिहाज से फायदा, दूसरा तवाज़ो, तीसरा इंसान को ज़हनी सुकून मिलता है। हकीकत है।